आप वाकई में मुनव्वर और मनारा के फैन हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। जी हाँ, हम आपको बता दें कि यहाँ बिग बॉस ने बदल दिया है पूरी तरह से गेम। जहाँ घर वाले कह रहे हैं कि भाई बैक टू क्लासिक हो चुका है, तो अब तक हम लोगों ने जो किया था वो तो एकदम से ख़त्म ही हो गया है। हम लोगों ने जो स्टडीज़ बनाई, हम लोगों ने जो भी किया वो तो यहाँ जीरो हो गया है। तो इसे देखकर कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि क्या वाकई में बिग बॉस पुराने की तरह हो गया है, क्या वाकई में घर वाले सिस्टम खत्म हो गए हैं या फिर अभी घर वाले सिस्टम खत्म नहीं हुए हैं। तो इसमें यहाँ देखने को मिलता है कि मुनव्वर भी मनारा भी काफ़ी ज़्यादा अपसेट है। दोनों ही यहाँ देखने को मिल रहा है कि दोनों एक दूसरे से बात तो कर रहे हैं, लेकिन यहाँ दोनों के चेहरे पर उदासी देखने को मिल रही है। अब देखना ये होगा कि आखिर घर के अंदर बदलाव क्या हुए हैं, क्योंकि यहाँ सभी कंटेस्टेंट यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि भाई मैंने पहले दिन से इतनी चीज़ें करी, इतना यहाँ अपना अस्तित्व दिखाया, इतना यहाँ